इंतजार चौबीसवा इंशा अमरीको कहानी शारख अली वैल्यूवर्सिटी नाश्ते से फारिग होकर हमने बी एन बी को खैराबाद कहा सुबह के दस बज चुके थे ये एक रोशन और गर्म दिन का आगाज था और लेंडो के क्याम का ये हमारा आखिरी दिन था टैक्सी तयशुदा वक्त पर पहुंच गई हम अपनी मंजिल डिज्नी बोर्ड वॉक रिसोर्ट की जानब सफर करने लगे ये एक दिलकश वाटरफ्रंट होटल रिसॉर्ट है जो ऑरलैंडो में डिज्नी हॉलीवुड स्टूडियोज के करीब वाकई है उन्नीस सौ बीस की दिहाई के तर्ज की मोतबर इमारत और सामने दरम्याने साइज की झील और उसके किनारे की बोर्ड वॉक के साथ बने छोटे बड़े रेस्तुरान डिजनी रिसार्ट होटल की इमारत बाहिर तो खुशहाली का मजहर थी लेकिन उन्नीस सौ तीस के ग्रेट डिप्रेशन का ये दौर अमरीकी तारीख का मफलूकुल हाल दौर था उस मुश्किल वक्त में बहुत से अमरीकी अपनी मुलाजमतों से हाथ धो बैठे थे खुराक और घर जैसी बुनियादी सहूलियात भी उनकी दस्तरस से बाहर हो गई थी ये दौर बेश अमरीकियों के लिए शदीद माशी जदोजहद का वक्त था हुकूमत ने मदद करने की बहुत कोशिश की थी लेकिन मीषत को बेहतर होने में कई बरस लग गए थे डिजनी रिसोर्ट की तफरी मकामा से कुबत और पुरौनक माहौल उसे सयाहों में मकबूल बनाता है जी चाहे तो झील के किनारे घंटों चहलकदमी का लुत्फ उठाइये या किसी रेस्तोर में बैठकर मजेदार खानों से दिल बहलाइए करीबी थीम पार्क्स तक आसान रसाई भी उसे मुमताज करती है आज हमारे यहाँ आने की वजह महज सैर तफरी नहीं थी ये खुशकुन वजह मोना के बचपन की दोस्त फौजिया और क्लासमेट्स मंसूर और राना से मुलाकात थी इन तीनों से कॉलेज के हवाले से मेरी भी बहुत अच्छी दोस्ती थी ये तीनों दोस्त एक साथ टेम्पा से खासा तवील सफर करके सिर्फ हमसे मिलने और कॉलेज की यादें ताजा करने के लिए आज यहाँ आने वाले थे उनके पहुंचने में कुछ देर बाकी थी हम रंग बिरंगी इमारतों जानदार माहौल और फिजाओं में उड़ती केबल कार को सराहते हुए आगे बढ़े और बच्चों की रहनुमाई में बिलाखिर केबल कार के स्टेशन तक जा पहुंचे मैं और मोना तो एक सायादार बेंच पर बैठकर दोस्तों का इंतजार करने लगे बच्चों ने केबल कार एडवेंचर का टिकट खरीदा और बेताबी से इसमें सवार हो गए केबल कार रवानगी के वक्त उनका पुरजोश तय कहा हमने भी सुना हम बेंच पर बैठे बैठे सिर्फ मुस्कुराकर उनके इस मुत्दी जोश में शरीक हुए हमें तो केबल कार की सवारी अपने दोस्तों और गुजरी नौजवानी की याद के साथ करनी थी वो दोस्त अभी रास्ते में थे ढाई घंटे की ड्राइव करके वो बस पहुंचने ही वाले थे हम सबको एक दूसरे को आखिरी बार देखे कई साल गुजर चुके थे दोबारा मिलने की खुशगवारी में सस्पेंस का पहलू भी शामिल था बेंच पर बैठे मैं और मोना कॉलेज के दौर के किस्से कहानियां याद करते रहे दोस्ती किसी खजाने से कम तो नहीं होती ये दिनों को गरमाने और जिंदगियों में खुशी भर देने वाली यादें तखलीक करने का सबब बनती हैं। बच्चों की एक घंटे की केबल कार राइड यू महसूस हुआ जैसे चंद लम्हों में गुजर गई हो फिर ऑरलैंडो की इस हसीन दोपहर में हमें एक सिमत से बच्चे और दूसरी सिमत से फौजिया मंसूर और राना आते दिखाई दिए जारी है